यार मम्मी, आपने ये कैसा रूम बनाया है ना। मैं सही से स्टडी टेबल लगा पा रही हूँ और नहीं सही से मैं अपने सामान को रख पा रही हूँ। आप जल्दी से मेरा रूम डिजाइन कर दो, वरना मैं अपने बॉयफ्रेंड के साथ भाग जाऊंगी। यार बेटी, तुम ऐसा मत करना, मैं तुम्हारे पापा से बोलकर अभी रूम डिजाइन करवाती तो हूँ। सबसे पहले हम एक स्टील का फ्रेम को बनाएं और कुछ इस तरह लगाकर उनके ऊपर पलाई का कवर को डालकर उनके ऊपर मुलायम गद्दे को डाल देंगे और एक सीढ़ी को बना देंगे जिससे तुम बेड पर चढ़ो। फिर हम बगल में एक दराज को जिसमें पिंकी बेटी की रोमांटिक बुक रहेंगे। फिर हम नीचे एक अलमारी को बनाएंगे जिसमें पिंकी बेटी अपने कपड़े को रखेगी। फिर हम बेड के नीचे एक सोफा को लगाकर एक टीवी को लगा देंगे जहाँ पर पिंकी बेटी अपने दोस्तों के साथ रोमांटिक मूवी देखेगी। और बगल में हम एक बड़ा सा अलमारी को बनाएंगे जिसमें पिंकी बेटी अपने बुक को रखेगी। और फिर हम बगल में एक टेबल को लगाकर उनके ऊपर लैपटॉप को रख देंगे जिसमें पिंकी बेटी अपने बॉयफ्रेंड से वीडियो कॉलिंग बात करेगी। वाओ मम्मी, अपने तो मेरे लिए ताजमहल बना दिया। और दोस्तों, आप बताओ कि क्या कमी है मेरे रूम